नेहटोर के मोहल्ला होलियाना धर्मशाला में नालों की साफ सफाई न होने पर बंद होने लगे नाले। सड़कों पर जल भराव से आम जनता को निकलने में आ रही है परेशानी, जबकि मौसम की पहली बारिश ने नगर पालिका की खोली पोल और वार्ड मेंबर भी कोई ध्यान नहीं दे रहे। आशीष कुमार के साथ गौरव गिल की रिपोर्ट। में सड़कों की हालत कैसी हो गई है ये देखिएगा। आप देख सकते हैं कितनी हालत ख़राब है। सफाई अभियान सरकार चला रही है, उसके बाद भी ये हालात हैं कि सड़कों पर पानी भरा हुआ है। मैं आशीष कुमार, गौरव गिल के साथ आशीष कुमार की रिपोर्ट।